एक बार नारद ने विष्णु से माया का अर्थ पूछा तो विष्णु ने कहा, इसे समझाना थोड़ा लंबा है, क्या आप मेरे लिए थोड़ा पानी ला सकते हैं? नारद एक नदी से पानी लाने गए, लेकिन वहाँ उन्हें एक सुंदर लड़की मिली जिस पर वे मोहित हो गए। उसके पीछे पीछे उसके गांव तक जाकर उसने शादी के लिए हाथ मांगा और उन्होंने शादी कर ली। जल्द ही नारद पिता, दादा और यहाँ तक कि परदादा भी बन गए। उन्हें अपने नए जीवन में संतुष्टि महसूस हुई। अचानक से काले बादलों की गड़गड़ाहट, बिजली और भारी बारिश के कारण नदी उफान पर आ गई, जिससे नारद का घर और सभी प्रिय लोग बाढ़ के पानी में बह गए। नारद स्वयं बहने ही वाले थे, तभी घबराकर उन्होंने मदद के लिए चिल्लाया और विष्णु ने नारद को तुरंत बचा लिया। विष्णु ने नारद से पानी के बारे में पूछा। नारद ने उत्तर दिया,